عقیدت کی جنگ میں شامل ہو گئے، چلتے ہو گئے. سال بھر میں عقیدت تو ڈھائی فٹ کا ہی رہا، وہ شیر چار فٹ کا ایک دم کتا اور جوان پائپ نکلا، بالکل شیر تو بچہ تو شیر کا ہی تھا. ڈیڑھ سال کا اور دو سال کا شیر کا بچہ پورا جوان ہو جاتا ہے، اور اتنی ہمت ہوتی ہے کہ ایک دم ہاتھی کے اوپر چھلانگ لگا کر ہاتھی کے دماغ کو پھاڑ دیتا ہے، مستق کو پھاڑ دیتا ہے، ہاتھی کو نیچے گرا دیتا ہے. جب دو سال کا کتاور جوان شیر ہوا تو اس کی ہائٹ، اس کی لمبائی، اس کی چوڑائی، اس کی چلنے کی کھمتا ان گیدڑوں سے بالکل الگ ہٹ کر کے تھے. گیدڑ کو تھوڑی سی آواز آتی ہے چھپ کر کے کہیں اندر میں جھاڑی میں چھپ جاتے ہیں، شیر ڈٹ کے کھڑا رہتا. وہ گیدڑ کہتا ہے تو مر جائے گا، اوپر کا پٹھا سمجھتا نہیں ہے، تو ادھر مجھے پاس بیٹھ جا چھپ چاپ، ابھی شکاری پاس میں نکل رہا ہے تو میں سمجھ کر. وہ شیر تو شیر مگر پھر بھی وہ ہوا ہوا ہی کرتا تھا بچہ، اس کو اور دہاڑ دیکھ کے آواز آتی نہیں تھی. ایک شیر پاس میں سے نکلا اور جو ہی اس نے گرجنا کی تو سب سیاح بھاگے، وہ بھی بھاگے. شیر نے سوچا کہ یہ جو تین فٹ کا ایک دم سے چار فٹ کا ہے، یہ گیدڑ تو نہیں ہے، یہ ان کے ساتھ کیوں بھاگ رہا ہے؟ کیا بات ہے؟ یہ کچھ اور بات، یہ بھاگا تو ضرور ہے، وہ گیدڑ نہیں ہے، ہے یہ شیر، میں بھاگا سیاروں کے ساتھ میں. اس شیر نے زور سے ہنکار بھر کے اس جھاڑی کے اوپر جھپٹا مارا اور اس شیر کو پکڑ لیا. گیدڑ تو بھاگ، گیدڑ بھی بھاگ گئی، ان کے ساتھ بچے تھے وہ بھی بھاگ گئے. وہ دو سال کا جوان ستاور اس نے پوچھا تم کون؟ ان کا میں سیار ہوں. اور تم سیار نہیں ہو، تم تو شیر ہو. شیر کہاں سے؟ میری ماں سیار نہیں ہے، میرے باپ سیار ہے، میرے بھائی سیار ہے، میری بہن سیار ہے، میں سیار ہی ہوں. تو تم بولو تو صحیح، ہوا ہوا آتا تھا، ہوا ہوا بولو. اور تم مورکھ ہو، تمہیں پتا نہیں ہے، تمہیں اپنے بارے میں جان نہیں ہے. میں تمہیں جان دے رہا ہوں، میں تمہیں سمجھا رہا ہوں، تم شیر کے بیٹے ہو. یہ سامنے ہاتھی کھڑا ہے، ایک چھلانگ لگا شیر کے ماتھا پھوڑ دے ہاتھی سے، تمہارے ہاتھ میں طاقت ہے، اور اس کا سر پھوڑ کر کے نیچے گرا دے. میں بتاتا ہوں تمہیں، کود یہاں سے. اور اس شیر کا بچہ کودا اور ہاتھی کے دماغ کو پھاڑ کر کے نیچے گرا دے. اس نے کہا تم شیر تھے اور شیر ہو، تمہیں معلوم نہیں تھا، اور میں بھی تمہیں کہتا ہوں تم شیر ہو، اور سیاحوں کے گھر میں جنم لے لیا ہے، تم پتہ نہیں، میں تمہیں شیر بنا رہا ہوں، ہمت ہے. اب اس کے بعد تم ہوا ہوا کرتے رہو تو میں کیا، مجھے معلوم میں شیر ہوں، معلوم ہے تم میرے بیٹے ہو، میرے بچے ہو، تمہیں چن کر کے نکالا ہے. اب اس کے بعد بھی ہوا ہوا کرتے رہے تو پھر میرا تو کوئی دوست ہے نہیں، تم آتی کے دماغ کو بگڑ کر سکتے ہو، کچھ بھی کر سکتے ہو. بلی مرد ایک چھوٹی سی جگہ ہے، 10,000 شیر کر سکتے ہو، 10,000 کاری کر سکتے ہو. شیر اپنے آپ میں الگ راستہ چنتا ہے، اپنا الگ اس کی اہنکار ہوتی ہے، الگ بات چیت ہوتی ہے، الگ کھمتا ہوتی ہے. اس لیے آپ لوگوں کو میں پہچانتا ہوں، جیسے وہ شیر اس کو پہچانتا تھا، میں بھی آپ لوگوں کو پہچانتا ہوں. غلطی سے تم غلط جگہ جنم لے لیا ہے، غلط جگہ واتاورن ہوا ہے. وہ واتاورن تمہیں کہہ رہا ہے باہر نکلنا مت، گولی چل جائے گی، کوئی شیر تمہیں مار دے گا، تم ایسا کچھ مت کرنا کہ جھاڑی میں چھپ کے بیٹھا رہنا، کوئی شیر مار کے چلا جا کسی کو اس کا ماس لا کے میں تمہیں دوں گا، تم کھا لینا، اور کچھ کرنا مت، اور تم چپ چاپ جھاڑی میں چھپ کے بیٹھے ہوئے. پہلی بات تمہیں احساس دلا رہا ہوں کہ میرے بیٹے ہو، میرے پتر ہو، شیر ہو. اور اپنے اونکار اپنی گرجنا سے تم احساس کرا سکو کہ تم شیر ہو، اور مرو تو شیر کی طرح مرو، گدڑوں کی طرح مت مرو، چلو تو شیر کی طرح چلو. دو منٹ جیو چاہے دو گھنٹے جیو، دو گھنٹے بھی شاندار طریقے سے جیو. ویسے 50 سال زندہ کیا رہنا جو دکھ دکھ کرتے جلتی رہتی ہے، نہ وہ لکڑی جلتی ہے، نہ چنگاری پیدا کرتی ہے، نہ روشنی پیدا کرتی ہے. ویسے لکڑی کی طرح جلنے سے کوئی فائدہ بھی نہیں، ایک کھڑ کے بھبک کر کے جلو، چاہے ایک کھڑ کے لیے بھی روشنی ہوگی، مگر روشنی تو ہوگی، روشنی کے لیے تم اس سنتان، ویسے سنتان، ویسے گرو کے ششیہ ہو، ویسے تم ہدے میں گرو کو استھاپن کیا ہے، ایسا تمہیں سہیوگ دینا ہے. ان کا کوئی ڈیوٹی نہیں ہے، وہ تو آگے بڑھ چکے، مجھے ابھی بات چیت کر رہے تھے، میں تو یہی تو وہ تو بات مائک میں بول دینا، مجھے تو کوئی آپتی ہے نہیں. مگر انہوں نے جب یہ کہا کہ آپ لوگ سہیوگ دیں، اور ہاتھ جوڑ رہا تھا، میں ان کا ہاتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، ہاتھ اب تمہیں جوڑنا چاہیے، انکار تمہیں بننی چاہیے کہ ہم سب ساتھ میں ہیں، تم آگے بڑھو، ہم ایک ایک کر کے پانچ پانچ لے کے آئیں گے، طاقت کے ساتھ آئیں گے، بتا دیں گے گرو جی وہ کہ ہم کیا ہیں، کیسے ہیں، یہ آپ کو بتانا چاہیے. اور مجھے وشواس ہے کہ
तुम ऐसा कर सकते हो। जिस दिन तुम अपने आप को पहचान लो, जब तुम नहीं दो साल तुम नहीं पहचान लो उसने, तो वो बेचारा हुआ हुआ करता ही। जिस दिन उसको सदगुरु मिला, उसने बताया कि तुम ज्ञान दिया, तुम क्या हो, कहां भटक रहे हो, क्यों जाड़ी में छुप रहे हो, क्या होगा उससे, या आगे तुझे मार देगा तो मर जाना, या फिर हाथों को नीचे गिरा दे, दहाड़ लगा उछल कूद। एक हिम्मत, एक साहस, एक क्षमता तुम्हें नहीं है तो सिसक करके जिंदगी जीना अपने आप में तो अर्थ नहीं है, वह जिंदगी नहीं होती है किसी भी कार्य में। इसीलिए तुम पत्रिका के सदस्य नहीं हो, और पत्रिका के सदस्य होने से मुझे लाभ कुछ नहीं है। मैं जानता हूं तुम्हें हिंदी आती नहीं है, पर मुझे ये भी जानता हूं कि तुम्हें प्रेम करना भी आता नहीं है, इश्क करना आता है। प्रेम एक दूसरी चीज होती है, प्रेम धड़ल्ले के साथ किया जाता, किया है तो किया है, गुरु से किया है तो किया है, ईश्वर से किया तो किया है, किसी से भी किया तो किया है, फिर यूं चुप करके बैठना, उस पंडित के नीचे चुपना, पेट में चुपना, क्या उसमें क्या है, जो काम करे धड़ल्ले के साथ करिए। इसीलिए उस पत्रिका में जो ज्ञान है, वो चेतना है, जो प्रवीण बता रहा था, और आपको हिंदी नहीं आती है, जो हिंदी का लिटरेचर है नहीं आती है तो कोई बात नहीं, कई चीजें हमें नहीं आती है, हमें रोटी बनानी नहीं आती, कोई पत्ते पीर चली जाएगी रोटी बनानी आ जाए, उनको लंबी छोटी बात नहीं, तो ज्यादा जलेगी तो कम जलेगी, पर खा लेंगे, उस पत्ते की गर्ज नहीं करेंगे, भाई तू आ, तू नहीं आएगी मर जाऊंगा, भूखे मरूंगा, ऐसा कुछ नहीं, तू जाती है बैठ, चार महीने बैठ के छह महीने बैठ लो तो तुम्हारा मैं रोटी खा लूंगा, अपने आप सीख लूंगी, असल में तो कुछ है ही नहीं, तुम्हारे मन में रोटी कैसे बढ़ाऊंगा, और आकर मतलब आत्मन में सुन दे और उसके ऊपर कटोर रख दे, गोल रोटी अपना बन जाए, पास में उसका आश्रय जी गोल रोटी बने, तो मेरी गोल रोटी, मैं भी गोल रोटी बना सकता हूँ, तरह की गुरु जी मालूम है, मुझे अगर गुरु जी गोल रोटी बना मैं बना दूंगा, कैसे बनाऊंगा वो चिंता छोड़, माइंड लगाऊंगा, पति का मना जब दिखाओ मेरी रोटी बनाए तो बाहर दर्श करने से बन गए, ऊपर से निकला उधर निकला हुआ, मुझे तुम थोड़ा देख बाहर आग लग रही है क्या, देख लगे बाहर मैंने कटोर ऊपर रखा, पास में से काट दिया, वापस आए बिल्कुल गोल रोटी थी, गर्ज करने की कोई जरूरत नहीं है, इलाज जोड़ने की और विचार करने की जरूरत नहीं है, तुम जहां अटक जाते हो हिंदी नहीं आती है तो नहीं सीख लोगे, क्या असंभव है, इतना लिटरेचर पढ़ा है मुझे, कहा लिटरेचर पढ़ा है मुझे सर मारे, तुम बैठे हो लिटरेचर पढ़ा है फिर कैसे तुम शिष्य हो, कुछ जरूरी है तुम्हें, मैं तो सिखाऊं तो अफ्रीका सिखाऊं, नेहरू गए थे अफ्रीका सीखे सीखे, यहां से अफ्रीकन भाषा सीखे गए थे, नेहरू तुम्हारे पूर्वज गए थे, तुम्हारे भाई बहन गए थे, वो ठीक ही अम्मी ने धक्का देकर निकाल दिया, लंदन में जाके बस गए, पर अफ्रीका तो अपने आप सीखा नहीं सीखे, अंग्रेजी आती थी क्या उनको, जो इंग्लैंड में गए वहां बेटी बेटे से अंग्रेजी बोलते, वो सीखाने से कुछ सीखता नहीं, जब मुझे बताया इस चौट पर किताबें पढ़ी है मुझे बड़ा दुख हुआ, मुझे वेदना हुई, इसलिए कोई बिकी नहीं, इसलिए तुम शिष्य कैसे हो, तुम ज्ञान को अपने पास रख नहीं सकते, तुम मेंबर बन नहीं सकते, तो फिर तुम क्या कर सकते हो, सांस ले सकते हो, रोटियां खा सकते हो और पड़े रह सकते हो, इससे हो तुम ऐसे गिदड़ बन सकते हैं, हिम्मत होनी चाहिए, क्षमता होनी चाहिए, और फिर मैं तुम्हें सम्मोहन विद्या दे रहा हूं, ये छोटी विद्या नहीं है, तुम उसका एक्सपेरिमेंट करो, उसको गलत उपयोग मत करो, गलत तो किसी चीज का उपयोग हो सकता है, आज का भी गलत उपयोग हो सकता है, मैं तुम थप्पड़ मारू तुम्हें प्यार करो, आज दोनों तरीके, ये तो मेरी बुद्धि मेरा विवेक है, मैं इसका उपयोग कैसे कर सकता हूं। जैसे उन लोगों ने जो एक हिम्मत भरा कदम उठाया है, ऐसा नहीं कि वो शिथिल हो जाए, कमजोर हो जाए, तो मैं आगे बढ़ के उसको धन से सहयोग दीजिए, कोई जरूरी धन का ठेका नहीं है, तुम धन पैसे ही दो, कहीं मेरा शरीर पैसा नहीं मेरे पास, शरीर है मैं क्या करूँ, मैं पांच लोगों को लेके आऊंगा, मन से सहयोग हिम्मत दीजिए, चिंता मत करो तुम हो मैं तुम्हारे साथ में हूँ, धन है धन का सहयोग दीजिए, मेरे पास 500 रुपये 200 रुपये तुम दीजिए, चिंता मत करो, जो कुछ तुम्हारे पास में है जितनी क्षमता है वैसा सहयोग दीजिए, उसको दीजिए, मुझे तुम मांगने की जरूरत नहीं, मैं तुमसे नहीं मांग रहा हूँ, तुम अपने लिए ही कर रहे हो, और भी लोगों को शेर बनाना है, और भी लोगों को ज्ञान देना है, और भी लोगों को चेतना देनी है, उन लोगों को ग्रंथ दीजिए, तुम पढ़िए, हिंदी और गुजराती कोई अलग भाषा नहीं है, बिल्कुल एक जैसी भाषा एक जैसी बोली है, बस थोड़ी सी चेंज है, उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं, गैप नहीं है।
खैर ये तो एक बात थी और साथ में बात और थी संसार की श्रेष्ठतम दीक्षा राजयोग दीक्षा कहलाती है। शायद तुमने पहली बार नाम सुना होगा या सुना होगा, मगर विवेकानंद ने राजयोग प्रारंभ किया था और विवेकानंद भी राजयोग में पूर्ण सिद्ध नहीं हुए थे और रामकृष्ण परमहंस भी उनकी कुंडली जागृत हुई नहीं थी। मैं उनकी आलोचना नहीं कर रहा हूं, ये लाइट है, मुझे लाइट कहना पड़ेगा, क्योंकि उनको ऐसा गुरु मिल नहीं पाया था। रामकृष्ण परमहंस के द्वारा उस नरेंद्र विवेकानंद तो बना और राज्य अधूरा छोड़ के चला गया। इस संसार में, इस भारतवर्ष में बहुत कम और बहुत ही कम व्यक्ति होते हैं जो राजयोग जानते हैं, राजयोग की दीक्षा देते हैं। राजयोग का मतलब है कंकर उछले और आकाश में छेद कर दे, वह राजयोग है। भिखारी हो और अपने आप में राजा बन जाए, वह राजयोग है। कमजोर है, गया बीता है, एकदम प्रधानमंत्री बन जाए, वह राजयोग है। राजा की तरह शांत रहे, वह राजयोग है। और अपनी पूरी जिंदगी में पहली बार में नए वर्ष के पहले दिन राजयोग दीक्षा दिल्ली में दे रहा हूं। पिछले 65 साल में पहली बार ग्रस्त लोगों को दिया ही नहीं और अंतिम बार, उसके बाद भी राज्य दीक्षा देता नहीं हूं, क्योंकि दीक्षा देने की चीज नहीं है। इसे आप लोगों को आमंत्रित कर रहा हूं कि आप भी उस राज्य दीक्षा में भाग लें, देखें कि वो क्या दीक्षा है। पर ये गणित नहीं लगाएं कि यहां से दिल्ली 165 रुपये एक दिन छुट्टी मंडल राज्य दीक्षा से दिल्ली आने, लोग कुछ नहीं कर सकते, वो तो गीदड़ कर सकते हैं, शेर नहीं कर सकते। आमंत्रण दिया है तो आमंत्रण दिया है, फिर समुद्र है तो समुद्र है, नदी है तो नदी है। जब आवाज दे दी तो फिर रुकना कैसे, फिर पांव कैसे रुकेंगे तुम्हारे, फिर तुम्हारे अंदर तो मैं बैठा हुआ, तुम हो कौन, और तुम्हारा सिर्फ तो कुछ है ही नहीं। जो करना है मुझे करना है, बुलाना है तो मुझे बुलाना है, प्यार देना है तो मुझे देना है, ठोकर मारनी है तो मुझे मारनी है, तुम्हें उस जगह पहुंचाना है जहां और कोई पहुंचा नहीं तुम्हारा पूर्वज, वहां पहुंचना ये मेरा धर्म है, वह मेरा। अब मैं सम्मोल प्रयोग आपके साथ पैकेट है, आप उस पैकेट को खोल दीजिए। इससे पहले दीक्षा रह गई थी, कुछ लोग दीक्षा देने वाले हैं जो विशेष दीक्षा देने वाले भी हैं, उसे बाद में वो भी प्रयोग करने वाले हैं। इससे पहले दीक्षा देता हूं, इसे वो प्रयोग में भाग ले सके। सबसे पहले गणपति का स्मरण करें। सर्वोपचारं परमं पदेवं सर्वत्र चैवं भवतां नरेणं दिव्योत्तमां वै परमं सदैवं लंबोदराय गणमयी गणेशं मनसा मन वासे भूमासे अप्राप्त दशमी पादन पाद चुना चरकार सुनान हम सकल अमन का आनासे प्रथम लोकी वासे महाराज द्वारे सर्वत्र यशो विजय लाभादि सदस्वार सर पुत्र से तो मनुष्य अखिल कुटुंब सहित से सब सो समस्त भय गया पीड़ा उनके पास तो हम आयु आग हम गोत्र पुन्नो हम न गोत्र बोली हम शर्मा हम ना बोली तो हम शिष्य तुम धारियामी मां पूर्ण विशेष हमारी गुरु दीक्षा प्राप्तातुभ्यं समर्पयेत तत्रादौ गुरुं प्रार्थयेत। गुरु प्रार्थना। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरु जनकमलेभ्यो नमः तत्रादौ गुरु मंत्र मध्यात मैं गुरु मंत्र दे रहा बोले ओ परम तत्वाय नारायणाय गुरुभ्यो नमः चेतना मंत्रम श्रीता ओम री मम प्राण देह रोम प्रतिरोम चैतन्य जाग्रय री ओम नमः तत्रादु गायत्री मंत्रम श्रीता ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवि तुर वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। सब पूर्णता प्राप्ता है सात उद्यम संपर्दे। ये चार माला गुरु मंत्र आपको नित्य करना चाहिए शास्त्र विधान के अनुसार।
अब जो विशेष दीक्षा ले रहे हैं एक एक करके अपने शरीर के घर से ऊपर आ जाएं, जैसा कि अभी आपने पहले भी देखा। चलो तीन लोगों को आगे तैयार रखो। अर्पित निरंजन भाई सोनी, नान दीक्षा तनुबेन, पंचवर्षीय पत्रिका सदस्य वर्मना अधार प्रतीक्षा, लक्ष्मी दीक्षा अने बीजी गुरुदेव ने जे इच्छा होय दीक्षा, पटेल हसमुख भाई, कार्य सिद्धि दीक्षा कांतिलाल बी पटेल, भूत सिद्धि दीक्षा विजय कुमार, अप्सरा सिद्धि दीक्षा राजेश चौहान, पांच वर्षना पत्रिका सदस्य बनवाने कारण लक्ष्मी दीक्षा अने गुरुदेव ने इच्छा अनुसार एक बीजी दीक्षा, सम्मोहन दीक्षा श्री बी के परमार, बगलामुखी दीक्षा तुषार देसाई, सीधे बैठ जाए और सीना बिल्कुल सीधा हो, आंख स्पष्ट हो, मेरे सामने बिल्कुल जवान की तरह बैठ। इसमें विशेष रूप से यंत्र प्रयोग और यंत्र प्रयोग के साथ साथ शक्तिपात आंखों के माध्यम से होता है, क्योंकि मैं वह शक्तिपात दे रहा हूं जिसके माध्यम से आप में चुंबकीय क्षमता पैदा हो सके और आप दूसरों को आप बोले या कहें या सोचें। एक्सपेरिमेंट आप ऐसा कर सकते हैं कि ये मंत्र जाप थोड़ा कर लें, छोटा सा मंत्र है, और तीन या चार दिन के बाद में आप सोचें कि रमेश भाई का टेलीफोन नंबर ये है, ये यहाँ बड़ौदा में रहता है, मुझे भी पाँच मिनट में टेलीफोन करे, और फिर आप मंत्र जाप करें तो आप देखोगे पाँच मिनट उसका टेलीफोन आने लगे। अगर आया है तो मतलब आप सही वशीकरण कर रहे हैं। मैं तो आपको आत्मवाद प्रमाण दे रहा हूं, मैं आपको थोड़ी कह रहा हूं कि आप दो साल का मंत्र जाप करें, इसलिए वह सम्मोहन दे रहा हूं आपको पूर्ण रूप से। तत्राद पूर्णा है तो स्वानम सकृति कल्याणता सम्मोहन प्रयोगान पे पूर्ण शक्ति पाते नीतम माम तुभ्यम संपर्क रे तत्रादो इन मस्तम वो ज्योति पूर्णाम परिपराम पत पूर्णाम पुनरापत समूह जगुम सरकृत हो संकल्प कुरियात आदि रखिए। ओम भारतवर्षे अमुक शर्मा हम नाम बोलिए ताम पूर्णत्व प्राप्त निमित्तम सम्मोहनान्ते सम्मोहन पूर्ण सिद्धि प्राप्त निमित्तम पत्रोपि सायतोस्मान पाषाणोपि वशीकरणम सायतोभ्यम संपर्दे। मनुष्य तो क्या, स्थिति तो क्या, मैं पत्थर को भी वशीकरण कर सकूं, ऐसा ही
मैं आपसे शक्ति प्राप्त कर रहा हूँ। जो ये प्रयोग कर रहे हैं वो खड़े हो जाए। इंद्र को दोनों को टीकाओं को साथ लेकर के बाएं हाथ में, बाएं हाथ में लेफ्ट हैंड, ये आपका लेफ्ट हैंड, बाएं हाथ में गुटी का लेते हैं दोनों, बाएं हाथ में इंद्र को लेते हैं और गुटी का तो हाथ में रहेगी, ये दोनों उंगलियां खुले और इसको ऊंचा उठाना है हाथ, ऐसा यंत्र पकड़ना, सिर्फ दोनों हाथों से यंत्र को पकड़ना है और हाथ छत के स्पर्श होना चाहिए आपका, ऐसा ही मरे हुए नहीं खड़े रहना, ठीक। और जितना ऊंचा उठा सको उतना ऊंचा उठाएगी, नजर बिल्कुल मेरे सामने रहेगी और हिलेंगे नहीं आप, ना आंख हिलेगी ना आप हिलेंगे। मैं सबकी बात इसके साथ कर रहा हूँ, जैसे यंत्र सिद्ध हो सके, गुटी का सिद्ध हो सके, फिर मैं बता दूंगा इसका उपयोग कैसे करना है। मगर आप हिलेंगे तो बस उतना ही इफेक्ट मिलेगा आपको, चाहे सांप भी काटे आप हिलेंगे नहीं, जब तक मैं शक्तिपात चलता रहेगा तब तक आप खड़े रहेंगे और हाथ में खंप नहीं पड़ेगा और जितना हाथ ऊंचा उठा होगा उतनी ज्यादा ठेठ छत को स्पर्श करने वाला होना चाहिए। ओम दी दोस्मानम शाक्तिकलताम पूर्वाद चिंतम पूर्वाद संतमसा पूर्वाद्रियामी पूर्व सा चैतन्यम परिपूर्णा सुस्मान शांति पूर्वा सा चिंतम भजिंतम पति पूर्वा सा दिवत स्वानम सत्य कल्याण तन हो दास पूर्वा समंता तो इको देव जो तम भाग देव वसिता कार्य क्रमणा पिया इंद्राय भागदा में कुमाय कुमार तो इष्टम को सुकुम सुधुवा सुन को तो सिया तब विमान सिया वसुन पाय समूह नासमा पासन है पासनाय वसी करना वसी करना है पासन मनुष्य वशुते पशु पक्षी गंधर्व यक्ष राक्षस किन्नर साम भूत प्रेत पिशाच देवता इंद्र रुद्र यरुण यम वर्णता पुरुष स्त्री मारितुम सा पूरा वसी करना सब परिवार ए तो स्वान समूह नाय समस्त समाज देश कुटुंब देश राष्ट्र वसी करना समूहता पूरा सिंधु चिंतन कर लेतम पुटा देव सा तब कम वसी बोल दे पूर्ण विवाह पर सुपूर्ण पुना पूरा सा चिंतन कर लेतम दीर्घ वतो स्वानम सत्य कल्याण तम पूर्ण बरिग्रह पर पूरा चिंतन चिंतन अदो स्वानम नेते बोलता वसी स्वान पूरा दिगत पूरा तो स्वानम अंकम चिंतन तो सा इंद्र अमृत यम ने बोले जाके जाके टोटे टोटा दीप्तम दीप्तम पाम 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 पूरा पूरा तो स्वानम सत्यम इस वचन बोल ज्योति पूर्वा देवी पूर्वा साम प्रदोस्वाम दुस्वाम सम नित्य तुभ्यम इस मृतम भोजोति पूर्णा प्राप्त पूर्णा पुनावत एक मूर्त गुम सदगत हो सा चिंतम चिंतम परिपूर्णा अदोस्मानम सक दे कल्याण काम दीर्घ हो तो सालम पदा पूर्वा सा चिंतम परिपूर्ण अदोस्मानम कृते कल्याण काम दीर्घ श्याम दीर्घ हो सतो सताहाम पूर्वा सा चिंतम वसी पूर्वा तो सा आहा कल्याण कल्याण दीर्घा तो एक आते प्रदोस्मान दीर्घा सा चिंतम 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 पूर्वा तो दीर्घा अदोस्मानम सक दे कल्याण काम पूर्ण वसी करना है समूह ना समूह ना वसी करना है समूह तुभ्यम तुभ्यम पूर्णा समस्त समाज सुंदर गातम वृक्षोत्पन्नम सावचम देवता गंधर्व यक्षगणा समस्त भूत पिता रुद्र वरुण यम कुबेर दैत्य वसिष्ठ विश्वामित्र गर्ग अत्रि गणादि पुरुष दृश्य समस्त ताम श्रम अमुक गोत्रोत्पन्नो हम अपना गोत्र बोलिए अमुक शर्मा ताम वशीकरणाय सात मनोमज कामना सिद्धाय ताम पित दोष निवारणाय ताम मनोकामना सिद्धाय सात इदम पुनातुभ्यम समे दोनों चरणों को दोनों आंखों में स्पर्श करके इंद्र को अपने हाथ में ले लीजिए और गुरु प्रार्थना करिए, क्योंकि कोई साधना करने के कारण में और अंत में गुरु साधना की जाती है। इसलिए मैंने आपको कहा था कि गुरु चित्र आपको लेना चाहिए और आप लोगों ने लिया है, ये आपकी समझदारी है और बहुत लंबी दूर की सोच है और इसीलिए इसी प्रकार से मैं आशीर्वाद दे रहा हूँ आपको, अपने ज्ञान ग्रंथ आसपास निग्रह स्तवन ही रहना चाहिए, क्योंकि मैं तो आपको कई बार मिलूंगा ही और आप उसका लाभ उठा सकेंगे। गुरु स्मरण चिंत्यो विचिंत्यम भवदेव नित्यम वदाहम तुमेवम ब्रह्म स्वरूपम तुर्यम सदै पूर्वमदेव तुल्यम गुरुदेव रूपम तुभ्यम प्रणम्यम त्वमेव माता च पिता पित्रारूपं मात्रास्वरूपं देवास्वरूपं ब्रह्मास्वरूपं चिन्त्यास्वरूपं विचिन्त्यरूपं सर्वस्वरूपं गुरुं प्रणम्यं त्वमेव माता च पिता त्वमेव
नाथो दरिद्रो जरा रोग युगतो महा क्षीण दीन सदा जाडि भगता विपत्ति प्रविष्ट सदा हम भजामि गुरुत्वं शरण्यं गुरुत्वं शरण्यं त्वमेव माता मोक्षस्य कांक्षां वैभव न वांछां न देवो न लोकं न वेवं वदेवं सदाहं पवित्रं सदाहं त्वमेवं त्वमेवं शरण्यं त्वमेवं शरण्यं त्वमेव माता परिपालयन्ति सदेवं त्वं रूपनेत्रं त्वं चैतन्यरूपं शिष्यत्वरूपं शरणं प्रपद्ये त्वमेवं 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 शरण्यं त्वमेव माता आशीर्वाद देता हूं कि आप इस समूह और वशीकरण प्रयोग जो टैप रिकॉर्ड हो चुका होगा और उस टैप को प्राप्त कर सकते उसकी जरूरत भी नहीं है और आप स्वयं इसको एक्सपेरिमेंट करें अपने अधिकारी पर दूसरों पर किसी पर भी और शुभ कार्य के लिए इसको प्रयोग संपन्न करें और जहां विपत्ति आए तो शत्रु पर भी प्रयोग कर सकते हैं कि वो आपके शरण में रहे मुकदमा चलता है तो जज पर भी कर सकते हैं उनको दोष नहीं है क्योंकि अच्छे कार्य करने में हमें कहीं कोई बाधा नहीं दे सकता बुरे काम करने की मैं आपको सलाह भी नहीं दे सकता मगर निश्चित रूप से आप इसमें सफलता प्राप्त कर सकेंगे इसका छोटा सा मंत्र है वो मंत्र मैं आपको बोल देता हूँ उस मंत्र का आपको उच्चारण करना है और प्रयोग कैसे करना है वो भी समझा देता हूँ पहले मंत्र बोलता हूँ ओम क्लीम सम्मोहनाय क्लीम फट वापस बोल रहा हूँ ओम क्लीम सम्मोहनाय क्लीम फट ओम क्लीम सम्मोहनाय क्लीम फट आप एक सेकंड रुके मैं समझाऊंगा इसके दो तरीके हैं वश में करने के एक तो यह एक जनरल प्रत्येक को वश में करने का मंत्र है ओम क्लीम सम्मोहनाय क्लीम फट लिखा इसलिए है कि आपको यहां लिख दिया जाएगा जिसे आप सही ढंग से लिख सके दूसरा यह है कि यदि किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को ही सम्मोहित करना हो जैसे हरिलाल को सम्मोहित करना हो तो ओम क्लीम क्लीम के बाद उसका नाम बोले ओम क्लीम हरिराम सम्मोहनाय क्लीम फट बस केवल 108 बार इसको उच्चारण करने की जरूरत है उसके बाद में आप एक्सपेरिमेंट कर लेंगे उस हरिराम को आप आज्ञा देंगे वो आपका आज्ञा पालन करेगा मगर उससे पहले ये मंत्र को सिद्ध करने के लिए आपको 210 मालाएं जपनी चाहिए 210 मालाओं का मतलब है कि वो 2 दिन या 3 दिन लगते हैं छोटा सा मंत्र है और उसमें रोज आप 51 माला जपेंगे तो 4 दिन में माला पूरी हो जाएगी 51 माला जपेंगे 4 दिन में मंत्र सिद्ध हो जाएगा ये मंत्र सिद्ध होने के बाद में आप कहीं पर भी किसी प्रकार पूरे जीवन में फिर आपको इस मंत्र को जपने की जरूरत नहीं है ये यंत्र है ये यंत्र या तो आपके घर में रहे या आपको कोई विशेष किसी से मिलने जाना हो मिनिस्टर से मिलने जाना हो या कोई विशेष शत्रु से मिलने जाना हो तो जेब में डाल के जाए वो इससे भी एक आश्चर्यजनक चीज यह है कि बहुत कम यहाँ पर सम्मोहन वशीकरण सिद्धि माला है वह मैं 1 तारीख को राजयोग दीक्षा के लिए रख छोड़ी थी क्योंकि इस प्रकार की माला पूरी मंत्र जाप करने के बाद ही पंडित सिद्ध कर पाते हैं
अभी मुझे